हेलो। तो आजकल है रेनी सीजन। रेनी सीजन में कफ की समस्या बहुत हो रही है ना। तो हमारे लंग्स की हेल्थ को अच्छा रखने के लिए एक बहुत अच्छी मुद्रा है हमारे पास, जिसको कहते हैं लिंग मुद्रा। तो अपने इस दोनों हाथों की फिंगर्स को ऐसे ज्वाइन कर दीजिए। लेफ्ट थंब को स्ट्रेट रखिए और राइट थंब और इंडेक्स फिंगर से लेफ्ट थंब को घेर दीजिए ऐसे, ठीक है। और इसमें कम से कम 15 से 20 मिनट आप सांस लीजिए। अपने समय को आप बांट भी सकते हैं, 7 मिनट सुबह, 7 मिनट दोपहर, 7 मिनट शाम को, ठीक है। और राहत पाइए अपनी इन सभी समस्याओं में। अस्थमा के लिए भी बहुत अच्छा है, हमारे लंग्स के हेल्थ के लिए अच्छा है, और साइनस की समस्याओं के लिए भी अच्छा है। तो रेगुलरली कीजिए, ओके।